दोस्तों आपका स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल टॉप न्यूज हिंदी में। दोस्तों, एक ऐसा कप सिरप जिसे एक बार पियो तो दोबारा तकलीफ होगी ही नहीं। न्यू दिल्ली। लोग कहते हैं कि पहले का जमाना बहुत अच्छा हुआ करता था। सारी चीजें शुद्ध और स्वास्थ्य के लिए अच्छी रहा करती थीं। लेकिन उसी जमाने में एक ऐसी दवा भी थी जो क्लोरोफॉर्म और मॉर्फिन से बनाई जाती थी। आप पढ़कर ही अंदाजा लगा सकते हैं कि कैसी बेवकूफ़ी भरी और खतरनाक बात की जा रही है। बात जब स्वास्थ्य की आती है तो हर कोई अच्छी चीजें ही इस्तेमाल करना चाहता है। बीमार होना किसे पसंद होगा? और अगर बीमार हो भी गए तो बड़ी जल्दी होती है हमें ठीक होने की। हम ये भी नहीं देखते कि ठीक होने के लिए जो हम ले रहे हैं कहीं वही हमें और बीमार न कर दे। ऐसी ही एक दवा जो कहने को तो दवा थी, लेकिन अगर ध्यान से न ली गई तो बीमार होने के लिए आपको दूसरा मौका ही नहीं मिलता। वन नाइट कप सिरप एक ऐसी खांसी की दवा जिसके इंग्रेडिएंट्स ऐसे थे जो किसी को ठीक करते हो तो बड़ी बात है। इस कप सिरप को एल्कोहल, मरीजुआना, क्लोरोफॉर्म और मॉर्फिन से बनाया जाता था। ये एक अमेरिकी दवा थी जिसे 1888 में बाल्टीमोर में बनाया जाता था। कप सिरप पर इंग्रेडिएंट्स के नीचे लिखा रहता था स्किलफुली कंबाइंड विद $नंबर ऑफ अदर इंग्रेडिएंट्स। इसके हिसाब से तो सिरप में कोको की पत्तियां और नाइट्रेट होने चाहिए थे। वो इसे वन नाइट कप सिरप शायद इसलिए बुलाते होंगे क्योंकि जो भी इसे पीता होगा उसको दोबारा बीमार होने के लिए कभी होश ही नहीं आता होगा। चौंकिए नहीं, इसके इंग्रेडिएंट्स ही ऐसे हैं जो लोगों के लिए इतने नुकसानदायक हैं कि अगर बताई गई मात्रा से एक बूंद भी ज्यादा हो जाए तो आपको हमेशा के लिए सुला सकती है। इस तरह की सिरप को कोई दवा कैसे बुला सकता है? या तो उन लोगों का शरीर जरूरत से ज्यादा ताकतवर होगा जिससे वो लोग इस सिरप को पीकर ठीक हो जाते होंगे। सवाल ये उठता है कि इसके हार्मफुल साइड इफेक्ट्स के बावजूद क्या ये सच में लोगों को ठीक कर पाता था, या फिर इसका मान ही सब कुछ बयां कर देता है। वन नाइट कप सिरप रात को पियो और फिर कभी सुबह होने की उम्मीद न करो। खैर देर से ही सही, लेकिन लोगों को अकल आई और 1934 में इसको बैन कर दिया गया जब एक कंज्यूमर प्रोटेक्शन एजेंसी ने इस मामले की जांच की और पाया कि इस दवा का लोगों को ठीक करने का दावा बिल्कुल गलत है और स्वास्थ्य के लिए बिल्कुल भी सेफ नहीं है। दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक बटन दबाकर वीडियो को लाइक कर दें। दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हमारी नई वीडियोस की जानकारी आपको सबसे पहले आपके ईमेल एड्रेस पर मिल सके। साथ ही बेल आइकॉन को प्रेस कर दीजिए ताकि हमारी नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले आपको मिल सके। धन्यवाद।